हेलो दोस्तों, मेरा नाम है साहिल साहू। आज मैं अपने यामाहा PSR E473 कीबोर्ड का रिव्यू करने जा रहा हूँ और इसका अनबॉक्सिंग भी करेंगे और रिव्यू भी करेंगे और इसके आपको फीचर्स के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो से आगे बढ़ने से पहले यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो देखिए हम आ गए अपने कीबोर्ड के साथ। थोड़ी क्लोजअप में आइए तो थोड़ी दिखाता हूँ। ये देखिए इसका ओवरव्यू है बॉक्स का। मॉडल का नेम यहाँ पे दिया है PSR E473 यामाहा का। यहाँ पे लोगो मिल जाएगा आपको। इसके बाद इसके थोड़ी बैक का साइड देखेंगे तो हमको क्या क्या इंटरफेस मिल जाएगा। इधर मेगा बूस्ट का ऑप्शन दिया है, माइक इनपुट है। इसके द्वारा हम इसको आगे बताऊँगा। चलिए इसमें 820 यहाँ पे वॉइस मिल जाते हैं हम लोग को डिफरेंट टाइप्स के, और रिदम मिल जाएंगे हम लोग को 290। ऐसे करके आप इसको पढ़ सकते हैं। देखिएगा बाकी। तो दोस्तों इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए देखिए हम लोग चाकू ले आए हैं। तो इसको काट पीट थोड़ी मचाना पड़ेगा। देखिए दोस्तों इधर में हम लोग क्या क्या मिल जाएगा। इसमें सबसे पहले दिया हम लोग को ये म्यूजिक स्टैंड दिया है। इसमें आप इस पर तो बताऊँगा आपको। इसको इधर रख देते हैं किनारे। इसके अंदर दोस्तों आपको ये मैनुअल मिल जाएगा इसके पूरे ऑपरेट करने के लिए क्या क्या होता है। इसको बाद में पढ़ेंगे, आगे इसको किनारे। ये है दोस्तों इसका एडाप्टर जिससे इसको हम कनेक्ट करेंगे। ये AC एडाप्टर है दोस्तों और ये 150 वाट का है। देखिए तो किनारे करते हैं। अब हमारा मेन आ जाता है। ये है दोस्तों ये सस्टेन पेडल। इसको दोस्तों मैंने मतलब बाहर से ख़रीदा था। मतलब इसको कीबोर्ड के अंदर से ये नहीं मिलता है। इसको आपको बाहर से परचेस करना पड़ेगा। तो ये यामाहा का है। इसको मैंने दोस्तों 1700 रुपये में ख़रीदा था। चलिए इसको भी अब साइड में रखते हैं। इसको खोल के दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए इसका यूजेस भी आपको बताऊंगा अगर आपको नहीं पता हो तो। दोस्तों अब मेन आ जाता है हमारा कीबोर्ड। दोस्तों इसको बाहर निकालते हैं। बॉक्स को रखते हैं साइड में। इसको निकालते हैं। ये दोस्तों इसका लुक एक बार सामने से देख लीजिए। तो इस कीबोर्ड को ऑन करके दिखाऊंगा और कुछ इसके साउंड भी सुनाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इसे एडाप्टर से कनेक्ट कर लेते हैं। तो हमने इसको कनेक्ट कर लिया है एडाप्टर से। इधर आइए, आपको थोड़ी इधर बैक पैनल की तरफ दिखा देते हैं क्या क्या हमको कनेक्टिविटी मिल जाता है। सबसे पहले ये एडाप्टर का है जिससे हम लोग इसको प्लग इन कर दिए है। इसमें हम लोग USB होस्ट कर सकते हैं और इसमें हम लोग पेन ड्राइव लगा के मतलब कुछ भी जैसे सॉन्ग वॉन्ग प्ले करते हैं तो उसको इसके माध्यम से हम लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं पेन ड्राइव में डायरेक्ट। ये दोस्तों मोबाइल में जैसे कुछ सॉन्ग बज रहा है तो इसको हम लोग अंदर में डाल के इसको इनपुट कर सकते हैं। और ये दोस्तों ये माइक वाला नॉब है। इसके अंदर हम लोग माइक को कनेक्ट करके गाना भी गा सकते हैं और इसको हम लोग यहाँ से इसका कंट्रोल करने के लिए दिया है। इसका वॉल्यूम को यहाँ से अप डाउन कर सकते हैं। ये दोस्तों फ़ोन, इसको मतलब जैसे कहीं प्रोग्राम में जाते हैं तो DJ में डायरेक्ट कनेक्ट करने के लिए फ़ोन्स वाला कनेक्टिविटी मिल जाएगा आपको। इसके बाद लेफ़्ट राइट पुट आउटपुट मिल जाएगा। इसका दोस्तों इसका सबसे बड़ा ये फीचर है कि इसमें यदि हम लोग इसमें एक DJ में मान लीजिए कनेक्ट है और एक आप इसको हेडफोन में भी इसके माध्यम से कनेक्ट करके आप खुद भी सुन सकते हैं।
और ये दोस्तों ये सस्टेन पेडल का है, सस्टेन पेडल मैंने लगा दिया है। चलिए दोस्तों इधर आ जाते हैं। इधर है दोस्तों, इधर हम लोग बैक पैनल इधर लेफ्ट पैनल की तरफ देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग को ये पिच बेंडर मिल जाएगा, ये पावर ऑन ऑफ का मिल जाएगा बटन। इधर मास्टर वॉल्यूम है, ये आर्टिकुलेशन वाला दिया है, इसको बताऊंगा आपको। आर्टिकुलेशन और मोशन इफेक्ट, ये दो नए फीचर हैं इसमें। ये दोस्तों आपको ये वाला जो कीबोर्ड आगे बता देना चाहता हूँ कि 20-25 हज़ार के में मिल जाएगा आपको, और सबसे अच्छा कीबोर्ड है इस रेंज का मेरे हिसाब से। अगर आपको वेस्टर्न टोन पसंद है तो इधर आ जाइएगा, तो आपको ये इधर वाला आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इधर कुछ खाली आपको बता देता हूँ। इधर ये हम लोग का लाइव कंट्रोल, मतलब साउंड में लाइव इफेक्ट ला सकते हैं। इधर हम लोग को ये डिस्प्ले मिल जाएगा और उसका यामाहा का लोगो मिल जाएगा बेहतरीन सा। ये डायल है, इससे हम लोग वॉइस को बदल सकते हैं। इसमें हम लोग 4 रजिस्ट्रेशन मेमोरी मिल जाएगा, मतलब इसमें हम लोग अपना सॉन्ग को सेव कर सकते हैं, कुछ भी टोन्स को। इसमें टोटल 32 सॉन्ग हम लोग सेव कर सकते हैं। आपको मैं थोड़ी हारमोनियम का साउंड सुना देता हूँ। और इस कीबोर्ड का थोड़ी सी रिव्यू। अगर आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो तो ज़रूर से इसको लाइक कीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।